हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक नई वीडियो में। अगर आपके पास भी वीवो Y18 है और आपको भी अलार्म रिंगटोन सेट करना है तो कैसे आप सेट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में क्लॉक ऐप को ओपन करना है। ओपन करेंगे तो आपको इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलेगा। सबसे पहले आपको अलार्म सेट कर लेना है। सेट करने के बाद जो है आपको अलार्म पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको अलार्म साउंड पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलेगा। अगर आपके पास कोई अलार्म साउंड है तो आपको ऐड न्यू पर क्लिक करना है। प्लस आइकन पे क्लिक करेंगे तो ऐड कर लेंगे, आपका अलार्म रिंगटोन सेट हो जाएगा। अगर आपको सिस्टम रिंगटोन सेट करना है तो आप यहाँ से अपना अलार्म रिंगटोन सेलेक्ट कर लेंगे और बैक चले जाएंगे। राइट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आपका जो है अलार्म रिंगटोन सेट हो जाएगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। और हमारे वीडियो देखने के लिए शेयर, सब्सक्राइब, लाइक, बेल आइकन के बटन ज़रूर दबा दें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।